के गुस्ताख के गुस्ताख कुमारा छपी है ये खबर वाकया झुका अखबार बड़ा प्यारा है वाकया झुका अखबार बड़ा प्यारा है। आखिरी शेर और मक्का सुने मोहब्बत के साथ और बहुत खास है ये आखिरी शेर। अगर अल्फाज में सच्चाई होगी तो इंशाअल्लाह इन उलमाए कराम की जरूर मुझे दुआएं मिलेंगी। सुने प्यार करना